दोस्तों अब डिश टीवी जो कि बड़े पापा का एंटीना है, ठीक है। अब भैया राजा भैया आए हैं फिर ठीक करने। और राजा भैया नया तार है ना ये? वो तार कहाँ टूटा वो दिखा दीजिए। ये देखिए दोस्तों, बंदरों ने पूरा काट डाला ये तार, ठीक है। अब ये नया सिस्टम राजा भैया ने लगाया है, बिल्कुल स्मार्ट लुक में बिल्कुल आए हैं भैया। और लास्ट टाइम लोगों ने डिश टीवी सॉरी टाटा स्काई की डाली थी, भयंकर हिट हुई थी। और अब तक वो चल रही है राजा भैया। अगर अगर कानपुर में किसी का भी नेटवर्क खराब हो भैया टीवी वीवी का, राजा भैया को कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर डाल देंगे राजा भैया का। ये तार ही खराब होगा इसका ना, इसका तार ही खराब है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से बिल्कुल वायर लिया गया है और यहाँ से कनेक्शन लिया जाएगा। जो दूसरा कनेक्शन है जो राजा भैया ने दूसरी बार लगाया, वाइट एंड ब्लैक। ऐसा क्या करना चाहिए कि बंदर ना काटे? पाइप चलाना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, ये कौन सी पाइप, ये तार है ये RJ6। अच्छा, सबसे अच्छा यही होता होगा। सबसे अच्छा यही होता है RJ6। ये सारे एंटीना में लग सकती है। देखो दोस्तों, इतना लंबा तार पूरी तरीके से खराब हो गया। यहाँ से डिश टीवी का कनेक्शन किया जा रहा है, जो कि वायर का कनेक्शन है। और हम लोग सारी अप टू डेट देते हैं आपको वीडियो। वो तार खराब था आपका, वायर खराब था, एक टुकड़ा वायर का हटा दिया वो। दोस्तों फाइनली नेटवर्क आ चुका है, ठीक है। बस इसमें वायरिंग को सेटल करके राजा भैया का काम फिनिश होता है। और सबसे बढ़िया वाली वायर ये राजा भैया ने कहा लगी है। फाइनली अब लग गया है। जब इसमें करंट वरेंट पानी अगर भर गया तो करंट तो नहीं लगेगा, नहीं ना। और जैसा आपने पिछली टाटा स्काई की वीडियो चलाई थी जिसमें कि आपके अब तक उसमें सपोर्ट मिल रहा है और आशीर्वाद मिल रहा है, ऐसे ही आप लोग डिश टीवी में भी सपोर्ट करिए और बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल यश सक्सेना ब्लॉग्स में। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। एंड ऐसे ही सपोर्ट देते